हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ छोटे बच्चों की खांसी जुकाम और सर्दी को ठीक करने के 2 असरदार नुस्खे। ये 110% काम करते हैं। आपको दोनों एक साथ अप्लाई करने हैं। आपको क्या करना है, जैसे आपको छोटे बच्चों को खांसी जुकाम होता है तो हम सोचते हैं कि इसको दवाई की जगह क्या दें। अभी स्टार्टिंग पॉइंट है कि ऐसे ही किसी नुस्खे से ठीक हो जाए, दवाई से बच्चा बचा रहे और सुबह फ्रेश उठे। तो आपको क्या करना है, आपको एक पैन में तेल गरम करना है। सरसों का तेल लेना है क्योंकि सरसों की तहसीर गरम होती है। इन नुस्खों में जो भी हम चीज़ यूज़ करेंगे वो है हमेशा हमें घर में मिल जाएगी और उनकी तहसीर गरम होती है। जैसे ही तेल अच्छे से गरम हो, सरसों का तेल, उसके अंदर आपने एक चुटकी भर अजवाइन डाल देनी है। जैसे ही अजवाइन में चटक चटक की आवाज़ आने लगे और लगे कि हाँ वो पक गई है, उसके साथ ही आपने 4-5 कलियाँ लहसुन की डाल देनी है। लहसुन की डालने से क्या होगा, ये सब गर्म चीज़ें हैं और बच्चों को रात रात में असर करेंगी। कलियाँ डालते ही वो ब्लैक होने लगेंगी। जब आपको लगे कि अच्छे से तेल पक चुका है, लहसुन पक चुका है, अजवाइन का असर सब कुछ तेल के अंदर आ चुका है, ठंडा करना है और आपके हाथ के बैग के ऊपर चेक करना है कि तेल ज़्यादा गर्म तो नहीं है, तभी बच्चे के ऊपर अप्लाई करना है ताकि बच्चा उसको सहन कर सके। आपको क्या करना है, ये तेल बच्चे की छाती पे, कमर पे, पैरों के तलवों में और गले के नीचे से लेकर छाती तक अच्छे से मालिश करनी है। और कोशिश करें कि जैसे आपने 9 बजे अप्लाई किया है रात को बच्चे के, तो 4-5 घंटे के डिफरेंस पे एक बार फिर से अप्लाई कर ले ताकि वो रात रात में ठीक हो जाए। और साथ ही एक नुस्खा और बताती हूँ ताकि उसकी जो नाक की में कफ बननी शुरू ना और नाक भी साथ साथ ठीक हो जाए। क्या करना है, आपको तवा गरम करना है, अच्छे से गरम करना है। उस पर 1 चम्मच अजवाइन डालनी है, 3-4 लौंग की कलियाँ डालनी है और 3-4 ही लहसुन की कलियाँ डालनी हैं। और जब तक पकाना है, जब तक लौंग और अजवाइन में से चटक चटक की आवाज़ ना आने लग जाए। जब आपको लगे सब चीज़ें पक चुकी हैं, आपको एक पतला सा कपड़ा लेना है और चम्मच से भी घुमाते रहना है ताकि ये अच्छे से पक जाए और खुशबू बच्चे की नाक तक जाए। आप रुमाल भी ले सकते हैं, बट मैं एक कॉटन का कपड़ा ले रही हूँ, बहुत ही पतला है, ताकि ये इसकी खुशबू अच्छे से बच्चे की नाक तक जाए और बच्चा आराम से ठीक हो जाए और सुबह तक फ्रेश उठे। मैं ये गरम गरम इस रुमाल में या कपड़े में निकाल लिया है। अब इसकी अच्छे से पोटली बना लूँगी। अब मैं क्या करूँगी, इसकी बच्चे की छाती की सिकाई करूँगी। पहले मैंने उस तेल वाले नुस्खे से उसकी मालिश की है छाती की और जहाँ जहाँ मैंने बताया है, बट मैं इसकी सिकाई सिर्फ छाती से पे करूँगी। इस पोटली को मैं बार बार तवे पे इस तरीके से गर्म करूँगी और हाथ की बैक पे चेक करती रहूँगी कि बच्चे के अकॉर्डिंग ये ठीक है नहीं ठीक है। और जो लगेगा बच्चे से सहन कर पाएगा, उसकी छाती बार बार मैं सेकती रहूँगी। 5-6 बार तवे पे गर्म करके ऐसी पोटली को मैं 5-6 बार बच्चे की छाती की सिकाई करूँगी। इससे क्या, इन दोनों असरदार नुस्खों से क्या होता है, बच्चा सुबह फ्रेश उठता है, उसे कोई खांसी जुकाम, जो नज़ला जुकाम जो भी है वो सब ठीक मिलता है। आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आए। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।